নেওয়া যাক ম্যাচের শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত। ধন্যবাদ। বোলিং ভালো করতেছে, রান নেওয়ার কোনো চান্স নাই। ভালো বোলিং। হ্যালো ব্যাটিং বন্ধুরা, করতেছে 10 নাম্বার এখন প্রথম ইনিংস ক্রিকেট ম্যাচ শুরু মইদুল হতে চলেছে 11 মইদুল স্টার হক। বনাম চিজংজং দলের মধ্যে। চলুন দেখে নেওয়া মইদুল হক যাক ম্যাচের ব্যাটিং, শুরু থেকে সামনে শেষ ব্যাটিং। পর্যন্ত। ধন্যবাদ। कोई रन का चांस नहीं। बॉलिंग बहुत अच्छा चला है। Hello guys. Now first innings cricket match is going to start between 11 Star vs Chijongjang team. Let's take a look from starting to the end of the match. Thanks. फिर वाइड का इशारा, अंपायर सारे के द्वारा। এবার দিশাহীন বোলিং। मोइदुल सामने बैटिंग कर रहा है। दोनों कमेंटेटर आ गया। अभी बिंदु कोच इधर आइए कमेंटेटर के लिए। बिंदु कोच इस बार जोरदार अपील, लेकिन लड़ा का इशारा हमें की तरह कोई रन नहीं। बहुत ही जबरदस्त खेल होता हुआ दोनों टीम के बीच। Over 1, round 2, wicket 0. Hello viewer, you would see daily 3 teams matches in this YouTube channel. The name of this channel is MKK Blogger, which is belongs to Marinmoy Kumar Kus, and I hope that you would do continue contact with it. Thanks. हेलो दर्शक, आप इस YouTube चैनल में रोजाना 3 टीमों के मैच देखेंगे। इस चैनल का नाम MKK ब्लॉग है, जो मृन्मय कुमार कूस का है, और मुझे आशा है कि आप इससे संपर्क जारी रखेंगे। धन्यवाद। स्ट्राइक में है मजनू, बहुत ही अनुभवी खिलाड़ी मजनू। प्लम्बर 11 से तरफ से खेलता हुआ, बहुत ही उठाया हवा में गया, सीमा लगी, बात कर दिया मजनू। बहुत ही तगड़ा बैट्समैन प्लम्बर 11 की तरफ से खेल रहा है। बहुत ही आक्रामक खिलाड़ी मजनू कुछ कहता हुआ। उठा बहुत ही, लेकिन इस बार कुछ कहता हुआ। और ये कुछ कहता हुआ आंबे की तरफ से। हम पे ऑलरेडी डिक्लेरेशन हम
पहले डिक्लेरेशन कर दिया, ये चेक के लिए शायद ये डॉट बॉल होंगे, कुछ कहता हुआ उनकी तरफ से। कुछ कहता हुआ और फिर से अंपायर, दोनों अंपायर के बीच बहुत ही जोरदार गेम दोनों टीम के बीच होता हुआ। फिर से गेम फेंकेंगे स्टेर द्रोणा सेबिल संगमा। फिर से गेम करते हैं द्रोणा सीसी संगमा, उठाने के बजाय फिर से, लेकिन इस बार बहुत ही अच्छी गेम, कोई रन नहीं, एक ही रन फिर भी चुरा लेंगे आसानी से। बहुत ही अच्छी गेम, फिर से कोई रन नहीं। मोइदुल के द्वारा थोड़ा समय लेना पड़ेगा, क्रीज पे समय बिताना पड़ेगा। बहुत ही आगे आया इस बार, लेकिन सिर्फ एक ही रन से संतोष होना पड़ेगा मोइदुल को। द्रोणा लगातार अपने अच्छी गेम करता हुआ द्रोणा अपना गेम फेंकता हुआ, फिर से मोइदुल द्वारा इस बार कट कर दिया स्लिप की उधर, लेकिन इसी पे के रन मिलेंगे। बहुत ही अच्छी राइडिंग बिटवीन द विकेट। जल्द से जल्द विकेट चुकाना पड़ेगा। चिजोंगजांग को उठाया इस बार हवा में गेम, लेकिन फील्डर मौजूद, कोई एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा। इसी के साथ ओवर की समाप्ति, ओवर 2 राउंड 12। मोइदुल फिर स्ट्राइक्स में गेम करेंगे चिजोंगजांग से तरफ से मिस्टर चिजोंग मरक।
फिर से अपना गेम करता हुआ चिजोंग मरक, बहुत ही अच्छी गेम इस बार, लेकिन बहुत ही ऊंचा गेम इस बार। छोटा खत के खिलाड़ी मौजूद, बहुत ही अच्छी क्रिकेट। चालू फिर गेम करता हुआ इस बार अच्छी गेम, लेकिन इस बार मिस फील्ड कीपिंग के द्वारा एक ही रन मिलेंगे। बहुत ही अच्छा बात ड्राइव, लेकिन एक राजू का आसानी से फिर से बहुत ही अच्छी फील्डिंग, सिर्फ एक रन दिया। फिर से अपना गेम डालता हुआ सालजोंग, बहुत क्या सामना करेंगे, बहुत अच्छे से खेलते कलाइकम उपयोग इस बार, और शिवा लगे बाहर कर दिया, 4 रन मिलता हुआ, बहुत ही अच्छी क्रिकेट मोहित के द्वारा। सालजोंग को थोड़ा अच्छी गेम करना पड़ेगा, विकेट विकेट गेम खिलाना पड़ेगा। बोला नहीं साबिर राक्सा अपनी पोजीशन है टोंग, एक जगह चटोंग सामने वाला गेम करता हुआ, फिर से सामना करेंगे मौजूद इस बार, अच्छी गेम छोटी गेम, लेकिन इस बार जाने दिया, कोई रन नहीं। साबिरा बोल चाहिए अपने अपने जगह टोंग, एक जगह छुपा के चटोंग। चिन्मय भी नहीं जाओ, मनोज बॉल चाहिए, फिर से सामना करने मौजूद, सालजोंग अपना गेम फेंकता हुआ, सामने नहीं मौजूद, सामने आ गया, इस बार उठाने का कुछ फिर से, लेकिन इस बार बहुत ही अच्छी फील्डिंग, कोई रन नहीं। इसी के साथ ओवर की समाप्ति, ओवर 3 रन 18, विकेट 0। शायद इस बार थोड़ा दूसरा गेम बस Hello viewer, you can see daily 3 teams matches in this YouTube channel. The name of this channel is MKK Blogger, which is belongs to Marinmoy Kumar Kus, and I hope that you would do continue contact with it. Thanks. के बार 4 रन मिलता हुआ, बंदों के बच्चे निकलता हुआ, बहुत ही अच्छी हेलो क्रिकेट। दर्शक, आप इस YouTube चैनल में रोजाना 3 टीमों के मैच देखेंगे। इस चैनल का नाम MKK ब्लॉग है, जो मृन्मय कुमार कूस का है, और मुझे आशा है कि आप इससे संपर्क जारी रखेंगे। धन्यवाद। Hello, guys, if you feeling happy on seeing the देखेंगे, बहुत ही उठाने का कुछ फिर से मंजू द्वारा, लेकिन इस बार पहले बहुत ही खराब फील्डिंग, ऐसी बनने के बाद फिर से चला रहता हुआ मंजू के बल्ली से, बहुत ही खतरनाक आक्रामक खिलाड़ी मजनू फिलहाल अपने टीम के लिए रन बतरता हुआ। Hello, guys, if you feeling happy on seeing this cricket match, then please don't forget to subscribe, like, comment and share. को Thanks. थोड़ा अच्छी गेम करने के दरकार, फिर से अपना गेम फेंकता हुआ, मगर इस बार अच्छी गेम, लेकिन कोई रन नहीं, पूरी तरह से बीट खा गया इस बार मजनू। হ্যালো বন্ধুরা, যদি আপনি এই ভিডিওটি দেখে খুশি হন তবে অনুগ্রহ করে সাবস্ক্রাইব করুন, লাইক কমেন্ট করুন এবং আপনার বন্ধু এবং আত্মীয়দের সাথে ভাগ করুন। निकलता हुआ फिर से 4 रन, बहुत ही खतरनाक क्रिकेट खेलता हुआ मजनू,
बाउंड्रीज लगातार अपने टीम के लिए दिलाता हुआ। जिगरा का थोड़ा अच्छी गेम करना पड़ेगा। Hello guys, if you feeling happy थोड़ा on आगे seeing खिलाना this पड़ेगा। YouTube, then do not forget to subscribe, like, comment and share. फिर से जिगरा में गेम Thanks. लगता हुआ इस बार लोगों की तरफ खेल दिया। सिर्फ एक रन से होना पड़ेगा मजनू को इस बार। बहुत ही अच्छी क्रिकेट मजनू द्वारा, बहुत ही अच्छी साझेदारी बनता हुआ मोइदुल और मजनू के बीच। उठाने के कोशिश से इस बार हल्के हाथ से खेल दिया ऑफ साइड की तरफ। एक ही रन, लेकिन रन आना चाहिए, लेकिन कोई रन नहीं, सिर्फ एक ही रन से संतोष। इसी के साथ ओवर की समाप्ति 32 रन ओवर 4, विकेट 0। masuk offset yang Tommy Jini Moro dangna kukuang. फिर से इस बार गेम करेंगे बेस्टन संगमा, सामना करेंगे मोइदुल। Aku siya somai wala ito pang somai talaw. बेसन पहला गेम फेंकता हुआ मोइदुल इस बार उठाया, हवा में गेम आ रही है, अच्छी वाला गेम बाहर कर दिया। बहुत ही खतरनाक बैट्समैन मोइदुल अपने टीम के लिए इस बार 6 रन दिलाया। बहुत ही खतरनाक बैट करता हुआ मोइदुल। देश नंबर का खिलाड़ी मोइदुल बहुत ही अच्छी बैटिंग करता हुआ अपनी टीम के लिए। फिर से बेस्टन दूसरा गेम फेंकेंगे, सामना करेंगे मोइदुल। इस बार हल्के हाथी खेल दिया, लेकिन इस बार मौजूद कोई रन नहीं। तीसरा गेम फेंकता हुआ मोइदुल। बेस्टन इस बार हल्के हाथ छोड़ दिया, कोई रन नहीं। वेस्टर्न गेम खत्म हुआ एक बार, बहुत ही अच्छी गेम, लेकिन कोई रन नहीं। फिर भी विकेट लेने के खूब दरकार अभी फिलहाल चीजोजांग टीम को। बहुत ही धीरे धीरे सचेत बनता हुआ मोइदुल और मुजनो के बीच शरीर को तोड़ना पड़ेगा। इस बार आगे हाथे खेल दिया, फिर से अच्छी क्रिकेट। धीरे धीरे 39 पार्टनरशिप होता हुआ दोनों के बीच, मुजनो और मोइदुल के बीच। इस जोड़ी को तोड़ना पड़ेगा। बेस्टन संगमा इस बार खेल दिया लोगों की तरफ, फील्डर मौजूद 6 विकेट से होना पड़ेगा मुजनू को। इसी के साथ 40 रन पूरा होता हुआ।
Over 5 and 40. फिर से स्ट्राइक करेंगे मजनू जगरक फिर से गेंदबाज करेंगे। ये दूसरा ओवर चलता हुआ जगरक का। मजनू उठाने की कोशिश, बल्ला घुमाया लेकिन इस बार सिर्फ एक रन से सुनना पड़ेगा। बहुत ही अच्छी गेम इस बार जगरक समा द्वारा, मारक द्वारा। जगह अपना दूसरा गेम फेंकता हुआ सामने करेंगे मोइदुल। इस बार अच्छी गेम जगह द्वारा, बहुत ही चतुर भरा गेम इस बार बीट करवाया, कोई रन नहीं। उठाने की कोशिश, फिर से बल्ला घुमाया लेकिन एक ही रन से सुनना पड़ेगा मोइदुल को। बहुत ही अच्छी गेम फिर से जगरक द्वारा। कुछ कहता हुआ दोनों बल्लेबाज के बीच। जगरक अच्छी गेम इस बार, विकेट के गेम, कोई रन नहीं। इसी तरह के गेम की फिलहाल दौड़कर विकेट चलाना पड़ेगा अपने टीम के लिए। उठाने का कोशिश फिर से, लेकिन इस बार चूक खा गए मजनू, कोई रन नहीं। इसी तरह के गेम के दरकार अभी फिलहाल चिजोंजांग को। जिग्रक अपना गेम करता हुआ, अच्छी गेम इस वजह द्वारा सिर्फ एक ही रन मिलेंगे। इस जगह चावल की समाप्ति। ओवर 6, विकेट 0, रन 43। खिलाड़ी के बीच बातचीत करता हुआ जल्दी से जल्द इस साझेदारी को छोड़ना बहुत ही दरकार। धीरे धीरे साझेदारी बनता हुआ बैट हम्पायर सर चेक रेट बड़े बड़े चांस चलो बैट जैसे नहीं। ओवर को मिलाना बालकन तो खेलो नेक्स्ट गेम में। एबा वार्निंग अंपायर सर, लास्ट चांस बैट। टाइम लाइटो बिस्टन फिर से दूसरा ये ओवर चलता हुआ बिस्टन का। बिस्टन को इस साझेदारी को तोड़ना बहुत ही आवश्यकता अभी दरकार। फिलहाल उठाने का कोशिश, फिर से बैट घुमाया लेकिन इस बार ठीक तरह से बल्ले के बीच नहीं आया, कोई रन नहीं। बहुत ही अच्छी गेम इस बार बिस्टन द्वारा। दूसरा गेम करता हुआ बिस्टन, सामना करेंगे मजनू। फिर से उठाया इस बार लेकिन लोगों की तरफ फील्डर मौजूद अच्छी बनेगा कि बाहर कर दिया। 4 रन आता हुआ फिर से मजनू के बल्ले से। बहुत ही खतरनाक बैट्समैन मजनू फिलहाल अपनी टीम के लिए बहुत ही रन जोड़ता हुआ, धीरे धीरे स्कोर बोर्ड को घुमाता हुआ मजनू।
बहुत ही दरकार अभी बिस्तर को विकेट लेना पड़ेगा, अपनी टीम के लिए विकेट सेट करना पड़ेगा। फिर से अपना गेंद डालता हुआ मजनू, इस बार अच्छी गेंद मुझे पे आ रही है, बहुत ही अच्छी विकेट दिलाया मजनू। एलबीडब्ल्यू होता हुआ मजनू इस बार पवेलियन वापस। तुझे रन बना के पवेलियन वापस चलता हुआ मजनू। बहुत ही दरकार था चीजोजांग को ये इस साझेदारी तोड़ने के लिए। आखिरकार बिस्तर ने इसको विकेट लेके अपनी ये साझेदारी तोड़ने में कामयाब। अगला बल्लेबाज आता हुआ प्लम्बर 11 की तरफ से मिस्टर अमोल। मिस्टर अमोल स्ट्राइक पे, अच्छी गेम इस बार पेशन द्वारा, बहुत ही अच्छी गेम। गरम लग रहा है। बेसर अपना गेम फेंकता हुआ, इस बार उठाएगा कुछ, इस बहुत ही अच्छी शॉट इस बार, लेकिन फील्डर की तैनाती एक ही रन से चतुर्थ होना पड़ेगा। मोइदुस इस बार घुमाने की कोशिश, बल्ला घुमाया, लेकिन इसी के साथ ओवर की समाप्ति। ओवर 7 रन 48 विकेट 1। इस बार गेम रकम संगमा उठाया, इस बार बहुत ही तगड़ा शॉट, अच्छी मरेगा के बाहर कर दिया, 6 रन आता हुआ, बहुत ही अमोल के बल्ले से 6 रन निकलता हुआ। बोल चाहिए ना रो, हेब्रे बोल चाहिए मंजो, चाटांग बोलatan। रकम संग में अपना दूसरा गेम डालता हुआ अमोल इस बार हल्के हाथ से खेल दिया, एक ही रन के लिए, एक ही रन चुरा लेंगे आसानी से अमोल। रकम का ये तीसरा गेम फेंकता हुआ, धीमी गेम, फिर कट कर दिया, एक ही रन फिर से अमोल को मिलता हुआ। बहुत ही अच्छी गेम, लेकिन दिशाहीन गेम वाइट का इस्लामी के द्वारा। फिर से दिशाहीन गेम, लेकिन फिर से अंबर का वाइट का इस्लामी 2 रन मिलेंगे। इस बार सामना करेंगे मोइदुल। रकम बहुत ही अच्छा गेम फेंकता हुआ, उठाया कुछ इस मोटे दौरान, लेकिन इस बार कोई रन नहीं। रकम अपना गेम खेलता हुआ, बहुत ही धीमी गेम, फील्डर मौजूद, इस बार रन की कोशिश, लेकिन इस बार फिर से ये चीज नॉन, और फिर भी आसानी से एक रन तो चुरा ही लिया। फिर से अमोल स्ट्राइक पे,
रकम अपना गेम फेंकता हुआ, बहुत ही अच्छा गेम रकम द्वारा, बहुत ही विकेट लगने में सफाया। और ये दूसरा विकेट गिरता हुआ पवेलियन वापस इसी के साथ ओवर का समाप्ति। ओवर 8 विकेट 2 रन 60। Ini dekatnya mana nih lainnya katapan. Memang seusen. Orangnya over dumcar, kali plan lah ya bu. Beke IT dumcar, wicket dumcar jenisnya. Hawa itu kerja. Tujuannya lasting itu. Nah itu konsumen wicket lima. फिर से इस बार अच्छी गेम, लेकिन बहुत ही जारमफंग द्वारा जारमफंग अपना गेम करता हुआ, लेकिन ये वाइड का इशारा के द्वारा 2 रन मिलेंगे। नया बशीर, नया बहुत ही अच्छी ड्राइव बशीर के द्वारा, कोई रन नहीं। पूरी तरह से बंद के रखा फिलहाल चीजोंग के टीम। इस बार खोल दिया और ये सीमा रेखा के बाहर कर दिया। 4 रन। मसूरा तंगना मसूरा रॉकसेट साइड में समझ गए। बशीर उठाया फिर से बशीर दोहरा, लेकिन इस बार कैसा, लेकिन कैच कैरी कर नहीं पाया। फिर से जीवेंद्र मिलता हुआ बशीर को। Mantra mana belum na? बैट घुमाया लेकिन कोई रन नहीं। इसी का साथ ओवर की समाप्ति। ओवर 9 विकेट 2 रन 67। नंबर 10 के खिलाड़ी गेम बस रकम संगा फिर से दूसरा ओवर से रकम संगा का बहुत ही अच्छी गेम, कोई रन नहीं। इस बार विकेट गेम रकम संगा द्वारा। बशीर थोड़ा समय लेंगे, थोड़ा क्रीज को भापना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, थोड़ा समय बिताना पड़ेगा क्रीज पे, हमें तो सबका साथ देना पड़ेगा। इस बार भी फिर से अच्छी गेम रकम का। दूसरा गेम कोई रन नहीं। उठाया ये हवा में शिमला के बाहर कर दिया। ये 4 रन मिलता हुआ बशीर के बल्ले से पहला 4 रन निकलता हुआ। बहुत ही आक्रामक खिलाड़ी बशीर।
रकम को थोड़ा अच्छी गेम फेंकना पड़ेगा बशीर के भी विरोध। अच्छी गेम इस बार, कोई रन नहीं इस बार उठाना, लेकिन अच्छी फील्डिंग की तैनाती। रकम सम्मा के दूसरा बॉल चलता हुआ अपना गेम फेंका, इस बार उठाने का कोशिश, फिर से हल्के हाथ से खेलने की कोशिश बशीर द्वारा, कोई रन नहीं। उठाया इस बार हवा में, अच्छी मार के बाहर कर दिया बशीर द्वारा, 6 रन आता हुआ फिर से प्लम्बर की तरफ टीम को। इसी के साथ ओवर की समाप्ति, ओवर 10 विकेट 2 रन 777। फिर से इस करेंगे मौजूद, गेम बंद करेंगे मिस्टर बहुत ही अच्छी गेम इस बार, कोई रन नहीं साजोंग मार्क द्वारा। इसी तरह की गेम करना पड़ेंगे, इसी तरह की लाइन पे रखना पड़ेगा गेम। अभी मोदुल का पूरा तरह से हाथ फूल चुका है, बड़े बड़े शॉट खेलने में जाना जाता है मोदुल, छोटा करके खिलाड़ी। और आगे आया इस बार, हवा में खेल दिया फिर से, अरे ये सीमा के बाहर कर दिया, 6 रन आता हुआ मोदुल के बल्ले से। बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी मोदुल। उठाने को जो हवा में गेम आने के फिलहाल तैनाती, बहुत ही अच्छे विकेट लेता हुआ इस बार और पवेलियन वापस मौजूद। तेज रन बना के पवेलियन वापस मौजूद। फिर से अपना गेम करता हुआ, अच्छा इस बार हवा में गेम थे लेकिन कैरी कर नहीं पाया कीपिंग, लेकिन ये बहुत ही अच्छी गेम फिर से। साजोंग अपना गेम डालता हुआ, साजोंग का ये फिर से अपना गेम करता हुआ साजोंग, इस बार उठाने की कोशिश, लेकिन बहुत ही अच्छी गेम इस बार। हेलो दोस्तों, अगर आप इस YouTube को देखकर खुश हो रहे हैं तो लाइक, कमेंट और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। इलायस नया बल्लेबाज थोड़ा समय ले रहा है, तो वही समय लेना भी पड़ेगा, थोड़ा गेम को आंखें जमाना पड़ेगा इस बार। अच्छी गेम, लेकिन शुरू में विकेट लेना पड़ेगा। इसी का सारा ओवर की समाप्ति, ओवर 11 विकेट 3 रन 84। China 好，再回家。